समजू शकतात शरद पवार साहेब कधीही सरळ मार्गी चाललेले राजकारणी नाहीत म्हणून त्याचा उलट अर्थ सुद्धा निघू शकतो शरद पवार साहेबांनी जर असं वक्तव्य केलं असेल त्याची मला कल्पना नाही भाजप सोडून इतरांबरोबर राहा याचा अर्थ आपण समजू शकतात शरद पवार साहेब कधीही

1109 लोगों डिंडियों को सरकार ने पैसा अनुदान दिया था लेकिन उसमें से अभी जो बढ़ते डिंडिये की संख्या देखते हुए आज मेरे विभाग ने 1400 माने पूरे जितने भी है वो 1400 सौ को बीस हजार पर हेड देने की घोषणा की है और इसका मॉनिटरिंग जो है वो विभागीय आयुक्त तो पुणे ये करने वाले हम डिंडियो में जो सहभागी हो रहे हैं उनसे भी अपील करेंगे आपको भी ऐसी कोई लगता है तो आपने वहाँ कॉन्टेक्ट करो आपको सब सुविधा भी दी जाएगी और ये दिने की मानदंड भी दिया जाएगा शरद पवार साहब है उन्होंने इतना तो तय किया है कि आपने को यहाँ महाविकास आगाड़ी में रहना नहीं है किसी और के साथ जाना है एक उन्होंने दिशा तो दिखाई है लेकिन शरद पवार का पॉलिटिक्स में एक अलग सा स्थान रह चुका है वो बोलते कुछ आ रहा है और है आप करते कुछ है तो इसलिए वो भाजपा के साथ जाना नहीं इसका मतलब कुछ लोगों ने क्या लेना चाहिए वो उन, उनके पार्टियों के नेता ये कहते हैं उनकी इन्सल्ट करते हैं लेकिन कई वो गए क्या वहां जाकर वो यूएस के पूछने वाले रोका था इंडिया

इंसल्ट कर रहे ये देश देख रहा है देश जरूर उनको जवाब देगा सर यूपीडी के नेता पूजा पूजा होती है अघोरी पूजा ये पूजा ये हमें नहीं पता ये ऐसी ग्यारह ब्राह्मणों को लेकर उन्होंने जो पूजा की है तो सर सबके सामने की है उसमें क्या बड़ी बात है क्या दिक्कत है उनको भी लगता है संजय राउत का कुछ तो भी चाय का असर उनके ऊपर भी हो चुका है बघा हे पूजा आपण अनेक वेळेला करतो आम्ही सुद्धा करतो त्यात काही गैर नाही अनेक लोक करतात पूजा करणं धार्मिकता बाळगणं याच्यात कोणतंही चुकीचं नाही परंतु याच्यावर अशा पद्धतीचा आक्षेप घेणं मला वाटतं या मोरेंना त्या संजय रावचं काहीतरी सावली त्यांच्यावर पडली असावी आगोरे विद्याचा प्रयोग करणं फक्त कलानगरला होते आणि तिथं फार मोठमोठ्याले मुट बसलेले आहेत काय ते आहे पूजा करणारे मांत्रिक त्यांना जाऊन कदाचित भेटल्यामुळे त्यांच्यावर झालेला परिणाम आहे पत्रक जर पाहिजे